जानवर सबह करते हुए छुरी खूब तेज इस्तेमाल करें ताकि तकलीफ कम से कम हो तो मौजूदा दौर में ऐसे इंजेक्शन भी तैयार हो चुके हैं जिनसे फौरन बेहोश भी किया जा सकता है क्या इनसे फायदा उठाया जा सकता अगर ऐसा इंजेक्शन हो जो खून के अखराज की राह में हायल हो जाए या जिससे ये भी खतरा हो कि छुरी बाद में फिर इंजेक्शन पहले फिर चुका हो तो वो हर हलाल को हराम करने वाला होगा इसलिए रहमदिली की एक हद होनी चाहिए गोश्त खाना भी तो एक किस्म की बेरहमी है जब मर भी चुका हो तो जब अल्लाह ताला ने इजाज़त दे दी है उस हद तक जिस हद तक इजाजत दी है वो काफ़ी समझना चाहिए अगर आपने इसकी ज़रूरत समझी तो इसका मतलब यह है कि इस्लाम जो कामिल था और कामिल के तौर पर उतरा और कामिल के तौर पर समझा गया तो उसमें फिर भी कुछ नक्श ऐसे रह गए थे जिनको जमाना पूरा कर सकता था और सूल वम के नहीं आए। ये जो है, ये बहुत खतरनाक है इसलिए मुसलमान को तो उसी तरह जुबा करना चाहिए जैसा अभी सलम ने फरमाया है और बाज कैफियतों का इंसान अंदाजा भी नहीं लगा सकता आजकल मसम करते हैं टन करने की भी तो एक तकलीफ है वो एक सदमा दिमाग को पहुंचता है उसके बाद अंदर वो क्या सोच रही है इसका किसी को कुछ पता नहीं बाज दफा हमें यह अंदाजा हो जाता है कि लोग समझते हैं हम ठीक हैं लेकिन हम ठीक नहीं हैं, जब बुखार की बेहोशियां हों मरीज सोया हुआ दिखाई दे रहा होता है मरीज अपने तजर्बे से खुद जानता है कि कैसी बेचैन रूह थी उस वक्त उसकी खाबे थी तो वो भी दुख देने वाली हर तरह की बेचैनी करवटें बदल रहा था और ना भी बदल रहा था तो दिमाग हर वक्त बेचैन था ये याद हमें वापस उठते हुए आ जाती है लेकिन जानवर की याद आपको किसका पता चलेगी क्या है उसको आपने तो तोड़ा मार के बेहोश कर दिया किसी और जरिए से बेहोश किया उसके बाद जो छुरी चली है वो कुछ ना कुछ असर अपने ऊपर उसके ऊपर रखेगी जो अंदरूनी होगा जिसको बयान नहीं कर सकता उसके बरक्स जो छुरी है वो अगर खून पूरे जोर के साथ बाहर निकल रहा हो तो छुरी का अमल सबसे ज्यादा आसान जिबा है क्योंकि वो रख कटती है जो दिमाग को खून बचा रही है अचानक फे से उसका रुख मर जाता है तो दिमाग का खेत स्वम सूख जाता है और इस तेजी से ये अमल होता है कि उसको दर्द का एहसास भी नहीं रहता बाकी लेकिन आप जो बातें बता रहे हैं उसमें खून का दौरान बाकी रहता है और हमें पता नहीं कि क्या हो रहा है इसमें हमें कथित तौर पर पता है कि खून की सप्लाई खत्म होते ही ऑक्सीजन सप्लाई खत्म और चंद सेकंड के अंदर अंदर दिमाग खत्म हो जाता है और ये जो स्टनिंग पीरियड है अंदरूनी ऑक्सीजन की सप्लाई रोकने से जो दिमाग स्टन हो रहा होता है उसमें ये ज्यादा लाइकली है कि उसको कोई भी तकलीफ ना हो क्योंकि जो क्राइसिस है ना कि मैं मर रहा हूं सिर्फ ये यह आया होता है जिस तरह अचानक चोट पड़े तो हमें नहीं पता चलता कि क्या हुआ है तो मेरे नजदीक तो सबसे ज्यादा साइंटिफिक भी यही है बाकी सब झूठ के किसे हैं और दूसरी बात यह कि ये लोग जो बेहोश करते हैं स्तन करके उनका खाना क्या है उसके मुताबिक मैं बताता हूँ कि उन्होंने अपनी तरफ से एक तरीका इख्तियार किया है अगर मन इसे पहले िबा हो जाए और ब्बा होने से ये माखूल अंदाजा हो कि जिसम का ज्यादा खून निकल गया है कुछ न कुछ तो जिसम रिटेन करता है पीछे रह जाता है अक्सर खून मसल अगर निकल गया हो तो कतन कोई हरज नहीं फिर वो हलाल ही समझा जाएगा लेकिन जो मैंने जायजा लिया है उससे तो पर यह भी पता चलता है कि ये स्टन करने के बाद जब ये लटका जबा करते हैं तो एक छुरी चलती है तो उसके बाद जानवर को उल्टा लटकाते हैं और उस उल्टा लटकाने के दौरान काफी खून निकलता है जो बचा कुचा थोड़ा सा रह भी गया है न, वो कसरा कसरा गिरता रहता है तो जो मकसद है वो किसी हद तक पूरा हो जाता है अगर हर सोफी दिना सही तो बहुत हद तक पूरा हो जाता है